अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अफ्तार अहमद और आप देख रहे हैं फिटेक। दोस्तों, चाहे आपके पास आईफोन 10X हो या फिर कोई भी सैमसंग का हाई लेवल का मोबाइल हो या फिर कोई भी किसी भी ब्रांड का ब्रांडेड एक सबसे महंगे वाला मोबाइल हो, लेकिन आपके मोबाइल में जब तक आपका वॉलपेपर एज ए स्टैंडर्ड और आपकी जो रिंगटोन्स है एज ए स्टैंडर्ड सेट नहीं होगी, तब तक आपको मोबाइल में मज़ा नहीं आएगा। जी हाँ, क्या आप भी चाहते हैं कि आपके मोबाइल में बिल्कुल इस तरह से कुछ हाई लेवल के आपके मोबाइल की स्क्रीन पर आपको वॉलपेपर देखें और हाई लेवल की आप रिंगटोन्स अपने मोबाइल पर सेट कर सकें? तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखें। इस वीडियो में मैं आपको कुछ इसी तरह की रिंगटोन्स और वॉलपेपर्स के बारे में बताने जा रहा हूँ। काफ़ी कमाल की एप्लीकेशन के बारे में बताने जा रहा हूँ। इस एप्लीकेशन को यूज़ करके आप अपने मोबाइल को स्मार्ट से स्मार्टर बना सकते हैं। जी हाँ, बहुत ही कमाल की ये एप्लीकेशन है। मैंने खुद ने यूज़ किया, तभी मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ कि ये काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लें, साथ ही साथ इस बेल को टैप करते हैं ताकि आने वाली मजीद वीडियोस आप तक पहुंचे बआसानी से। चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो गाइस, आप भी चाहते हैं अपने मोबाइल के लिए बेस्ट वॉलपेपर्स और बेस्ट रिंगटोन्स, तो सबसे पहले आपने चले जाना है प्ले स्टोर में। यहाँ पर आपने सर्च करना है ज़ेज। ये एप्लीकेशन यहाँ पर आपको मिल जाएगी। आप इसकी डाउनलोडिंग से पता लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी ये एप्लीकेशन है। जी हाँ, 100 मिलियन इसके डाउनलोड हो चुके हैं। इसका मतलब है 10 करोड़ लोग इसे यूज़ करें और इसकी रेटिंग्स वगैरह आप नीचे से चेक कर सकते हैं। काफ़ी कमाल की ये एप्लीकेशन है। तो ये एप्लीकेशन आपने यहाँ से डाउनलोड करनी है। मैंने पहले से कर दिया है, तो यहाँ से मैं ओपन करूँगा। यहाँ पर मेरी एप्लीकेशन ये आपको दिख जाएगी। जैसे मैं इसे ओपन करूँगा तो यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको, जैसे पहली बार ओपन करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस दिखाई देगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये सारी टर्म्स और कंडीशंस आपने कर देने अलो। उसके बाद सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा इनके जो वॉलपेपर्स है वो मैं आपको दिखाऊंगा। जी हाँ, किसी भी चीज़ का आप वॉलपेपर चाहते हैं तो इस एप्लीकेशन में आपको मिल जाएगा। जी हाँ, किसी भी कैटेगरी का, चाहे कोई भी कैटेगरी आपको पसंद हो वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। लाइव पेपर भी आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं और जो एज ए पिक्चर आप वॉलपेपर भी चूज़ कर सकते हैं। काफ़ी कमाल की ये यहाँ पर वॉलपेपर आपको मिल जाते हैं, वो भी HD में मिलते हैं, बिल्कुल HD में। मैं भी यहाँ से अपने जो वॉलपेपर्स चूज़ करता हूँ। आप देख सकते हैं ये काफ़ी कमाल के यहाँ पर मिल जाते हैं वॉलपेपर आपको। ये यहाँ पर जो पहली बार मैंने यहाँ पर ओपन किया है तो कुछ इस तरह से आपको ये गाइडेंस देगा। उसके बाद आपका ये सही चलना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से आपको वॉलपेपर, जो मतलब आप जो वॉलपेपर यहाँ पर सर्च करेंगे वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो नीचे आप आए, यहाँ पर काफ़ी सारे जो अच्छे अच्छे वॉलपेपर्स हैं मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप वॉलपेपर देख सकते हैं। ठीक है, अगर आप देखना यहाँ से जो कोई आपको वॉलपेपर अच्छा लगे तो नीचे से आप सेट के बटन पर टैप करके अपने मोबाइल की स्क्रीन पर सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो वॉलपेपर होते हैं वो बिल्कुल HD में होते हैं। जी हाँ, किसी भी कैटेगरी का यहाँ से आपको वॉलपेपर मिल सकता है। कैटेगरीज यहाँ पर काफ़ी सारी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, रेन, कोर्स, कैट, कार्स, ये सारी कैटेगरीज आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। तो यहाँ पर जो वॉलपेपर्स है जैसे जिस कैटेगरी में आता है वो यहाँ पर सारा मिल जाता है आपको। तो यहाँ से आप लाइव वॉलपेपर भी चूज़ कर सकते हैं और ये पिक्स वाले भी आप चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये सबसे पहले मैंने आपको यहाँ पर वॉलपेपर दिखाया, उसके बाद यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ रिंगटोन्स। जी हाँ, दिखाता नहीं बल्कि सुनवाता हूँ। तो यहाँ पर रिंगटोन्स में आप जाएँ तो यहाँ पर जो रिंगटोन्स है ना वो काफ़ी हाई लेवल की है। तो सुनते हैं, सबसे पहले मैं आपको ये वाली सुनाता हूँ। तो शायद ये जो मैं माइक यूज़ कर रहा हूँ इसलिए आपको आवाज़ ना आए, लेकिन जो रिंगटोन्स है ना वो मतलब एकदम से यहाँ पर मैं अपना जो माइक है वो निकाल देता हूँ, उसके बाद कैसी है। तो गाइस, आपने रिंगटोन सुनी, काफ़ी कमाल की ये रिंगटोन्स है। मैंने 2 से 4 आपको यहाँ पर सुनवाई, क्योंकि यहाँ पर कॉपीराइट का मसला है तो यहाँ पर ज़्यादा मैं आपको सुना नहीं सकता, सिर्फ यही सुना सकता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जल्दी से एप्लीकेशन डाउनलोड करें और यहाँ से अपने जो कमाल के वॉलपेपर्स है वो चूज़ करें अपने मोबाइल के लिए। और उसके बाद आप बहुत ही स्मार्ट वाली यहाँ से रिंगटोन्स चूज़ करें अपने मोबाइल के लिए, वो भी यहाँ से आप कर सकते हैं। दोनों काम यहाँ से हो जाते हैं। और ये जो रिंगटोन्स और वॉलपेपर्स आप अपने मोबाइल पर लगा देंगे
रखेंगे तो काफ़ी स्मार्ट बन जाएगा। कोई भी मोबाइल होगा, चाहे क्यू मोबाइल हो, चाहे सैमसंग हो, कोई भी होगा, आपका मोबाइल एकदम से बूस्ट हो जाएगा, ज़ीरो से हीरो हो जाएगा। तो यहाँ से ये आप एप्लीकेशन जल्दी से डाउनलोड करें और इसे यूज़ करना शुरू कर दें। तो यही थी आज की हमारी ये वीडियो। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक करना, साथ ही साथ कमेंट लाजमी करना। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।